बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची बड़ सूचना माड़ी माड़ी आसूची बात्या मांडस पाखे आसूची भय बढ़ुचे वर्ष शेष आसूची बात्या मांडस तेज जानतु ओडिशा रे कौन रही प्रभाव केउ जिला को सतर्क सूचना जारी कर कौन कहूँ पानीपाग विभाग केते भयंकर हेबो बात्या। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंत नरसिम्हा क्रिएशंस तेज को नहीं संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन जानिबा ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि भावुंत आपनकर सांग साथी मान को वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुंत पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब कराती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे वर्ष शेष आसुची बात्या मांडस बंगोपसागर रे दाना बांधुची बात्या मांडस लघुचाप सक्रिय थिबा बेले आज राति सुधा यह अवबतर रूप नहीं पारे बोली आईएमडी डीजी आकलन करिसंती। तेबे परवर्ती समय अवबत आहरी घनीभूत होई बात्यार रूप नेबार संभव रही। तेबे आसंता काली सुधा तमिलनाडु पंडिचेरी और आंध्र प्रदेश उपकूलवर्ती अंचल में संभाव्य बात्या मांडस लैंडफॉल करने नहीं जमापड़ी। यार प्रभाव में तमिलनाडु पुडुचेरी तथा दक्षिण आंध्र उपकूल में प्रबल वर्षा होबार संभव रही। बात्या मांडस प्रभाव में दक्षिण ओडिशार किछि जिले में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि पानीपाग विभाग। तेबे यार प्रभाव ओडिशा पर न पड़िले भी वर्षा लगी रही बोली पानीपाग विभाग तरफ सूचना मिली। सेपटे बात्या जदि रिकल्प करे तेबे ओडिशा रे माड़ होई पारे। सेपटे संभाव्य बात्या मांडस प्रभाव में आंडामान और निकोबर द्वीपपुंज में स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा संभव रही। तेबे आज राति सुधा तमिलनाडु और पुडुचेरी उत्तर उपकूल विभाग विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा संभव रही। तेबे आसंता काली वर्षार परिमाण वृद्धि पाइब जहाँकि प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं पूर्वानुमान करिछि आईएमडी। तेबे एने तमिलनाडु 8 जिला को रेड अलर्ट जारी कर जाइछि। संभाव्य बात्या जो पवन बेग बढ़ घंटाप्रति 60 ରୁ 80 किलोमीटर रही पारे बोली कहुवा बेले किछि स्थान में पवन झटका 80 ରୁ 90 किलोमीटर जाई पारे। तेबे आसंता काली घंटाप्रति 75 ରୁ 80 किलोमीटर और परदिन 70 ରୁ 90 किलोमीटर बेगरे पवन बहिब। तेबे एने मत्स्यजीवी को समुद्र को जावाई बारण कर जाइछे। तेबे बात्यार बाह्य बलय जड़ित मेघ समूह प्रभाव में दक्षिण ओडिशार मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा नवरंगपुर कलाहांडी कंधमाल गंजाम गजपति जिले में प्रबल वर्षा पाइबा थिबा बेले गोटे दुईटी स्थान में अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे भारतीय पानीपाग सूचना अनुसार चेन्नईर दक्षिण पूर्व प्राय 830 किलोमीटर दूर में बंगोपसागर दक्षिण पश्चिम प्रांत में लघुचाप केन्द्रीभूत हेउछे। तेबे अन्यपटे राज्य में शीत कमिया सह तापमात्रा वृद्धि पाइब। तेबे आगामी 3 दिन जाए रात्र तापमात्रा में विशेष परिवर्तन संभावना थिबा बेले परवर्ती 2 दिन मध्य संभाव्य बात्या जो राज्य मध्य को सामुद्रिक वायुर मात्रा वृद्धि सह रात्र तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री जाए वृद्धि होबार संभव रही। तेबे एथरा बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगु नुआ अपडेट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आउ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।